खुश और स्वस्थ होंगे। आज का हमारा टॉपिक जो है वो कोणासन है, जिसे हम ट्रायंगल पोज भी बोलते हैं। और इस आसन के काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं आपको। जैसे कि अगर आपको कफ का बहुत इशू है, कफ का इशू काफ़ी लोगों को रहता है, तो इसके लिए आप अपना इस आसन से आप कफ को जो है कफ का इशू दूर कर सकते हैं। और सेकंड, आपका इशू जो जैसे कई लोगों को साइटिका पेन रहता है, तो इस आसन से उसको भी ख़त्म किया जा सकता है। और थर्ड जो इसका बेनिफिट है वो आपको, जैसे कई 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 लोगों को आपका लंग्स में पेन होता है या कोई प्रॉब्लम है किसी तरह की, और बैक पेन के लिए भी बहुत अच्छा है ये आसन। तो आइए आप मेरे साथ इसको फॉलो करें कि किस तरह से हम इस आसन को कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आपको खड़े हो जाना है और समस्थिति में खड़े हो जाएंगे। आप समस्थिति में खड़े हो जाएंगे और सबसे पहले आप अपनी बॉडी को प्रिपेयर करेंगे। इनहेल और एक्सहेल अपने स्टार्टिंग में करना है। 3 टाइम आप इनहेल करेंगे, 3 टाइम आप एक्सहेल करेंगे। इसी प्रकार आप अपने दोनों पैरों को जो है खोल लेंगे, थोड़ा थोड़ा अपने शोल्डर के लेवल से थोड़ा सा ज़्यादा खोल लेंगे। और इस आसन को हमने राइट साइड से भी करना है और लेफ्ट साइड से भी करना है। तो पहले हम राइट साइड करेंगे। अपना जो राइट आपका पैर है उसको राइट साइड ओपन कर लेंगे और दोनों हाथों को शोल्डर के लेवल में लेकर आएंगे। अभी इनहेल करते हुए होल्ड करना है, एक्सहेल करते हुए राइट में बेंड होना है। यहाँ पर आपको 3 से 5 सेकंड होल्ड करना है। देन अगेन इनहेल करते हुए शोल्डर लेवल पे लेकर आना है हाथों को, और अपना जो राइट पैर है उसको अंदर लेंगे। अभी लेफ्ट पैर को एक्सहेल करते हुए बेंड हो जाएंगे लेफ्ट साइड। यहाँ पर भी हम 3 से 5 सेकंड का होल्ड करेंगे और ट्राई करना है आपका जो पेल्विक एरिया है वो आगे की तरफ नहीं होगा, ना ही पीछे की तरफ होगा, वो बीच में बैलेंस करना है आपको। तो इसी तरह से आपको एक्सहेल करते हुए रिटर्न आ जाएंगे आप। अभी दोनों पैरों को वापस लेकर आएंगे और समस्थिति में खड़े हो जाएंगे। तो ये था हमारा ट्रायंगल पोज। तो ट्रायंगल पोज को आप 2-3 तरह से कर सकते हैं और इसके बहुत बेनिफिट्स हैं। तो आशा है आप सब इसे बहुत ध्यान से करेंगे। इसी के साथ आप सभी को प्रणाम। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।